एक तोता प्यास से परेशान होकर पानी ढूंढ रहा था। अचानक वो एक कीचड़ भरे गड्ढे में गिर गया। गड्ढे में छोटी छोटी मछलियां थीं जो उसके शरीर से चिपक गईं। तोता डरकर चिल्लाने लगा और पास बैठे छोटे तोते की ओर भागा। छोटा तोता कटोरी में पानी लाकर उसकी मदद करने लगा, लेकिन मछलियां हट ही नहीं रही थीं। तब छोटे तोते ने तुरंत रेस्क्यू टीम को फ़ोन किया। रेस्क्यू टीम पाइप लेकर आई और साफ पानी से तोते को धोया। धीरे धीरे